दोबारा आएगा। गुड बॉल यार, बहुत आला वैसे, बहुत आला शाबाश, बहुत आला। गुड साइड है। आने दे। थैंक यू बिल्ले। हवा कौन करा रहा है? मैं करूँगा। वो पैर बहुत फिट हो रहा है। उमर भाई बाहर जा रहे हैं। ईवे रुक जाएगा। कटकू डाल दे। बंदा जाया होता है यार, आप पीछे वहाँ भी ले रहे हैं। काजी और 20 स्कोर क्या है? 140 चल जल्दी से ले। 159 कितना स्कोर है? आदिल को अंदर बुला ले, वो सामने दो 159 एक वो सामने ऊपर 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 राइट आर्म ओवर। राजे यहीं रहे। नीवे जल्दी आ। रनर तो नहीं मंगवा सकते हैं। हाथ तो लगा लेकिन आया नहीं। 30 बॉलें हैं, 50 मिनिमम है। शाबाश 200 पार करना है। नो इजी बस छोड़ दे। गुड कॉल। जा ओए एक मिनट, ये भी है यार लाइट की वजह से। ये भी लोगे या तो लाइट की वजह से। ठीक है क्या हुआ? रन है या नहीं? लाइट लग गई। रन है। वो लाइट में नजर नहीं आई बॉल। ओ फक। अब आजा। ओए ये मोबाइल चार्जिंग पे लगा? चार्जिंग पे नहीं लगा। वीडियो बन रही है। लाइट पड़ी सी ठीक है। अब आजा। दो है बबल पे। एक मैच
बॉल नहीं पटा, लगी नहीं है, ये लगी है नीचे। हाँ टो पे ठीक है, 4 है। यार बैट को है, बैट वो उधर बॉल गया उस साइड पे। हाँ इधर बॉल नहीं पड़ता। पर बैट चेंज कर लो जल्दी कर लो। इस तरफ से यार। बॉल अराउंड ऑन टू यू। नो ओवर। 2 बाउंड्री आई है। स्कोर कितना हुआ है? अवैस ये मजा नहीं कर रहा। अवैस वही दे दे, जल्दी कर। अवैस बैट वही ले ले, बैट वही ले आ। राजे जीवा कहाँ जा रहा है? वो उधर हो जा भाई का लास्ट ओवर है, बाहर हो जा। 4 है। अंदर आ जा। 4 ओवर। अवैस घूम जा पीछे होके। जीवी आ जा अंदर आ। अंदर में 2 कदम पीछे। राइट आर्म राउंड। बिलाल बैक पे। हां शॉट है लड़के, मिडल हुआ ये मिडल हुआ। अंदर चला गया। बॉल दो भैया, बॉल दे दो यार। ओए ऐसे मिडल करते हैं इस बल्ले से। हाँ। वो आ गया, बॉल आ गया। बॉल आ गया बॉयज। मैर ये है वाइड है, ठीक है। लैंस बॉल नहीं करता अभी शायद। 1 सेकंड। बाहर रुक गया, स्लो था। तेरी कॉल है। बहुत आला बिलाल, बहुत आला। शाबाश बिलाल, बहुत आला यार, बहुत आला। बहुत आला। शाबाश, वेरी नाइस बॉल। आजा, 2 है बगैर में गैप में मैं राजा। इजी 2 है। आएगा बहुत अलग नहीं गया। उठ गो। आजा। बस सही अब तो। नहीं, ओवर। 3 ओवर आ गए। 3 ओवर है। पीछे कोई नहीं है, मत थ्रो कर। स्कोर
कितने ओवर हुए? 3 रह गए। वो है अब मेरे 2 रहते हैं, टोटल 3 रहते हैं, मेरे 2 रहते हैं। वही मैं कह रहा था, मैं ये करूँगा अगला राइडर लेके फिर ये खत्म हो गया। क्या होगा? चेंज रिटायर हो रहे हैं? बैट्समैन रिटायर हेड आउट हो गया। टाइट आम हुआ। बॉल देना। बॉल नहीं आएगा। बॉल नहीं आता, बॉल दे दे। बॉल चेंज हो गया। न्यू बॉल तो नहीं है। सेमी